जय माता दी दोस्तों, एक इसमें आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं दोस्तों किस तरह से आप अपने फ़ोन में वीडियो रिंगटोन लगा सकते हैं। यानी कि जब भी इनकमिंग कॉल आए तो सिर्फ ऑडियो नहीं बल्कि पूरी वीडियो प्ले हो। तो सबसे पहले हमें प्ले स्टोर से विंग वीडियो रिंगटोन इंस्टॉल करना है। उसके बाद आपसे आपका नंबर मांगा जाएगा अकाउंट वेरिफिकेशन के लिए। ऐप के होम पे जो बहुत सारे चैनल्स मिलेंगे जो कि डिफरेंट कैटेगरीज के हैं, बॉलीवुड, माई वीडियोस, पॉप म्यूजिक, लैटिन रॉक, डांस, इस तरह के बहुत सारे हैं। तो जब आप बॉलीवुड पे क्लिक करते हो तो वीडियो प्ले होने लगती है जो कि 20 सेकंड की होती है। और अगर आपको ये वीडियो रिंगटोन के लिए सेट करनी है तो बस आपको सेट वीडियो पे क्लिक करना पड़ेगा। और अगर आप प्लस साइन पे क्लिक करते हैं तो ये वीडियोस आपके माई वीडियोस चैनल में ऐड हो जाएंगी। और अगर आपको नेक्स्ट गाने सुनने हैं तो आपको ये स्टॉप वॉच के आइकन पे क्लिक करना होगा। और अगर आप रैंडमली वीडियोस प्ले करना चाहते हैं तो सेट चैनल पे क्लिक कीजिएगा। कस्टम यूजर के लिए रिंगटोन भी सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके लिए आपको कस्टम पे जाकर नाम के साइड में एडिट पे क्लिक करके चैनल सेट करना पड़ेगा। तो दोस्तों इस तरह से आप वीडियो रिंगटोन सेट कर सकते हो। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो जिसको जरूर से लाइक करिए, शेयर कीजिए, नीचे कमेंट करिए। दोस्तों धन्यवाद। जय माता दी।